अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। आज मैं आपको ब्लॉग से गाड़ी बना के दिखाऊंगा। तो गाइस अब शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप कैसे हैं, क्या कर रहे हैं, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको कार अच्छी लगे तो वो भी बताइएगा। तो दोस्तों अब मैं टायर का निचला हिस्सा बनाता हूँ। तो देखिए मैंने 4 टायर के निचला हिस्से बना लिए। अब मैं इनका कवर बनाता हूँ। मैं इसे ग्रीन कलर से बना रहा हूँ। तो दोस्तों आपको कार कैसी लग रही है तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरा नंबर चाहिए हो तो कमेंट में लिखिएगा। तो दोस्तों मैंने ये 2 टायरों का कवर चढ़ा दिया है, आधा आधा, आधा ग्रीन हो रहा। को कवर चढ़ाया ज़्यादा। अब मैं इसकी दूसरी साइड पे चढ़ाता हूँ लाइट ग्रीन से। ये एक टायर कंप्लीट हो गया। ये तो दोस्तों आपको गाड़ी कैसी लग रही है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों बस ये हम इसके अभी टायर कंप्लीट कर लेंगे, फिर हम गाड़ी को आगे बनाएंगे। तो टायर कंप्लीट हो गए हैं, अब हम आगे करते हैं। इसका निचला हिस्सा बनाते हैं पिंक कलर से। इसका अगला हिस्सा बनाता हूँ। मैं इसका पिछला हिस्सा बनाता हूँ। एक ही बात है। इसका अगला हिस्सा बनाता हूँ। मैं इसका पिछला हिस्सा बनाता हूँ। एक ही बात है। दोस्तों आपको ये गाड़ी कैसी लग रही है कमेंट में जरूर बताइए। आप क्या कर रहे हैं कमेंट में जरूर बताइएगा। मैं ब्लॉग से बहुत सी चीज़ें बना सकता हूँ, जैसे कि घर, ट्रक, पुलिस का डाला वगैरह वगैरह। और बहुत सफल भी। दोस्तों जो चीज़ आपको बनते हुए देखनी है आप बता दीजिएगा, मैं आपको बना के दिखा दूँगा। दोस्तों मैंने अब इसका बैग भी बना लिया। अब हम इसका ऊपर वाला हिस्सा बनाते हैं। पहले मैं इसकी छत बना दूँ। छत कंप्लीट हो गई। अब मैं इसका बकिया हिस्सा बनाता हूँ। मैं बाकी का हिस्सा और नीचे बनाऊंगा। पहले
हाँ मैं बोनट बंद कर देता हूँ। अब मैं इसको चलने लगा रहा हूँ। दोस्तों हमारी गाड़ी चलाते हैं। तो दोस्तों हमारी गाड़ी तैयार है।